अस्सलाम वालेकुम प्यारे भाई, नवीद बात कर रहा हूँ डेरा खान से। उम्मीद करता हूँ सब भाई दोस्त ठीक होंगे माशाल्लाह। और ये मक्खी चीनी आज बकरियाँ लाए हूँ माशाल्लाह, 36 मक्खी चीनी बकरियाँ माशाल्लाह, बिल्कुल प्यारी चीज़ें हैं। और ये माशाल्लाह मक्खी चीनी बकरियाँ तकरीबन 36 दाने हैं माशाल्लाह। फार सेल है, जिस भाई को भी चाहिए इंशाल्लाह रब्ता कर सकता है। मोहम्मद नवीद गोट फार्म डेरा खान माशाल्लाह, बिल्कुल जायज़ कीमत में और खूबसूरत जानवर खड़े हैं और भी खड़े हैं माशाल्लाह। तकरीबन बकरियाँ बकरे और भी खड़े हैं माशाल्लाह, राजनपुरी पट्ठे भी खड़ी हैं, बकरे फुल साइज में बकरे भी खड़े हैं। आपको जितनी तादाद में जानवर चाहिए इंशाल्लाह रब्ता करो नवीद गोट फार्म से माशाल्लाह। और बिल्कुल जायज़ कीमत में और खूबसूरत जानवर हैं, इनका लगा देंगे फाइनल 15-15 हज़ार लगा देंगे। और कमी पेशी भी कर लेंगे, आप भाई कहोगे कमी पेशी भी हो जाएगी। और बिल्कुल जायज़ कीमत है माशाल्लाह। चीज़ें भी माशाल्लाह आप देख सकते हो, 5-5, 6-6 माह की इनकी उम्र है। और ये 2 ब्रीडर माशाल्लाह 36 मक्खी चीनी बकरियाँ फार सेल हैं। और अपना नंबर भी बता देता हूँ, व्हाट्सअप नंबर 0348 748 47 26। इस पर अभी रब्ता करो माशाल्लाह। ये मक्खी चीनी बकरियों की लाट जिस भाई को भी चाहिए इंशाल्लाह और रब्ता कर सकता है माशाल्लाह। भाई कैमरे से मैं आपको दिखाता हूँ, चीज़ें बिल्कुल ही प्यारी चीज़ें माशाल्लाह, ये चेक कर सकते हो आप। ये देखो माशाल्लाह 36 दाने हैं, बिल्कुल जायज़ कीमत में और खूबसूरत जानवर है माशाल्लाह सारे। और भी काफ़ी जानवर खड़े हैं माशाल्लाह नवीद गोट फार्म से। इन्हें खकर वागू था भाई, ये देखो माशाल्लाह बिल्कुल खूबसूरत प्रिंट और आला किस्म की चीज़ें माशाल्लाह, बिल्कुल प्यारी चीज़ है माशाल्लाह। ये चेक करो आप। और झालर वाली और नकोड़े वाली हैं सारी माशाल्लाह पट्टे। 36 दाने हैं और जायज़ कीमत में और खूबसूरत जानवर होंगे इंशाल्लाह। प्राइस कम होगी, चीज़ें माशाल्लाह अच्छी होंगी। 15 हज़ार की कोई भी नहीं देगा आपको। और मैं जब वीडियो लगा दिया माशाल्लाह, में क्रॉस भी हो रही हैं कुछ और कुछ हो भी गई हैं क्रॉस माशाल्लाह। काफ़ी तादाद में जानवर खड़े हैं माशाल्लाह। एक बार विजिट करो डेरा खान में, बिल्कुल जायज़ और मुनासिब कीमत में आप भाइयों को जानवर मिलेंगे माशाल्लाह। ये चेक कर सकते हो माशाल्लाह, खूबसूरत जानवर हैं। और नंबर भी मैंने बता दिया 0348 748 47 26। और अवेलेबल पूरा पाकिस्तान में कार्गो मशहूर है माशाल्लाह नवीद गोट फार्म की। और जितना भी आपको जानवर कार्गो में चाहिए इंशाल्लाह मिल जाएंगे। और जो भी डेरा खान में विजिट करना चाहता है वो भी विजिट कर सकता है माशाल्लाह। और इसी वाले बकरे भी खड़े हैं माशाल्लाह, वो भी आपको अगली वीडियो में दिखाता हूँ मैं। ये देख सकते हो माशाल्लाह, बिल्कुल खूबसूरत पट्टे हैं माशाल्लाह।